सबर सिर्फ इंतजार करना नहीं होता। सबर होता है उस वक्त भी खुद को संभालना जब सब कुछ गलत लग रहा हो। हम अक्सर सोचते हैं अगर चीज लेट हो रही है तो शायद हम गलत हैं, पर सच ये है कुछ चीजें हमें मिलने से पहले हमें बना रही होती हैं। दर्द, खामोशी और रुकावट ये सब हमें तोड़ने नहीं मजबूत करने आते हैं। जो दिल से सबर रखता है वक्त एक दिन उससे वो जरूर देता है जिसका वो हकदार होता है। बस रुक जाओ, तुम्हारी बारी भी आ रही है।